हर एक का पॉइंट ऑफ व्यू अलग सा होता है, तो इसको लेके उतना ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है भाई। और क्या भाई, अभी ब्लॉग बनाने का ना एक आदत सा हो गया है और बहुत ही जल्दी मैं और एक राइड का प्लान बनाने वाला हूँ। तो अभी अपना किस्मत जो चल रहा है ना, हमसे बस नुकसान ही नुकसान हो रहा है भाई। जिस चीज़ को पकड़ रहा हो ना, उसी में नुकसान हो रहा है। ये अभी हमने एग्जॉस्ट को निकाल दिया है, तो इसके अंदर से अभी कैटलिक कन्वर्टर जो है उसको निकालना पड़ेगा। तो आप लोगों को एक बार मैं बिना एग्जॉस्ट का साउंड सुनाता हूँ। हम अभी जा रहे हैं पोस्ट ऑफिस। 28 তারিখে একটা লেটার এসছে, সেই লেটারটা এখনো পর্যন্ত আপনারা যদি পার্সেল না করতে পারেন, একটা ফোন করে বলে দেন, আমরা এসে নিয়ে যাব। ये सरकारी कामों में ना ऐसा ही होता है भाई, कोई ठीक से काम नहीं करता है अपना। লাইটের সুইচটা প্রবলেম করছে, লাইটের সুইচগুলো প্রবলেম করছে, এতক্ষণ জ্বলছিলই না, তাও জ্বলছে এবার। হ্যাঁ भाई लोग और भाई लोग के बहन लोग, तो कैसे हो सब आप लोग। तो पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया था कि अपने बाइक में जो नया वाला एग्जॉस्ट लगाया था, तो उसका डीबी कितना आता है वो मैंने आप लोगों को नाप के दिखाया था। तो वो वाला वीडियो आपने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पे लिंक आ रहा है, तो वहाँ पे जाके पहले वो वीडियो देख लो। आसार समय देवे ना कि এখন देवे आसार समय। तो अब कोई नहीं बोल पाएगा कि ये वाला एग्जॉस्ट जो है ये इलीगल है। खैर छोड़ो वो बात, देखो अपना अपना शौक होता है और अपनी अपनी नज़रिया, हर एक का पॉइंट ऑफ व्यू अलग सा होता है, तो इसको लेके उतना ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है भाई। तो हर शनिवार को हम शनिदेव के सामने माथा टेक के आते हैं। बाताशा, एक धूपकाठिर पैकेट, एक मोमबत्ती। चलो पूजा दे के आते हैं। चलो भाई लोग, पूजा तो हमने दे दिया है, और क्या किस्मत था हम लोगों का भाई। पहले तो उस मंदिर पे हम लोग पूजा देने वाले थे, पर हम लोगों ने पूजा का सामान खरीदा नहीं था, तो सोचा कि चलो थोड़ा सा सामने जाते हैं, वहाँ पे खरीद के लाते हैं। तो बस इस दुकान के पास ही मंदिर था, मंदिर पे हमने दे दिया, और जाते ही हम लोगों को प्रसाद भी मिल गया। आखिर में 2 मिठाई बचा हुआ था, ठीक है, वही हम लोगों को मिला, हम दोनों को मिला। और शनिदेव का जो सिन्नी होता है वो भी आखिर में ही था भाई, हम लोगों को वो भी मिल गया। कभी कभी किस्मत चमकता है अपना। ये कॉलोनी मोड़ का ट्रैफिक भाई कभी नहीं सुधरेगा, कभी नहीं। तो अभी का सीन कुछ ऐसा है कि हम जा रहे हैं अभी मध्यम ग्राम। तो कल भी गए थे, तो कल अपना काम पूरा नहीं बना था, तो इसलिए आज मुझे फिर से जाना पड़ रहा है। और क्या भाई, अभी ब्लॉग बनाने का ना एक आदत सा हो गया है कुछ भी करता हूँ, कहीं भी जाता हूँ, लगता है कि भाई चलो एक ब्लॉग बना लेते। तो ये आदत पहले ना था नहीं अपना, तो इसलिए ब्लॉग बनाने में बहुत दिक्कत होता था तब। अभी ये थोड़ा थोड़ा करके ना अपना आदत बन रहा है। तो यही तो हम चाहते हैं कि ब्लॉग जो है ये अपना एक आदत बन जाए, और जितना हो सके मैं फ्लुएंटली हिंदी बोल सकूँ। तो आप लोगों को क्या लगता है कि मेरा हिंदी जो है वो आगे से काफ़ी हद तक फ्लुएंटली हुआ कि नहीं, तो वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आप लोगों की जो राय है ना, ये मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, फटाफट से कमेंट करके मुझे बताओ। और बहुत ही जल्दी मैं और एक राइड का प्लान बनाने वाला हूँ, पर ये बारिश को थोड़ा सा रुकने दो। तो ये रांची वाला ट्रिप में जो हुआ, उसके बाद से ना अभी बारिश का नाम सुनते ही मेरे को डर लगता है। बारिश में भीग के हम घर तो चले आए, पर उसके बाद ये जो कपड़े थे, बैग थे, बूट्स वगैरह जो थे ना, इसको सुखाने में भाई हालत खराब हो गया। तो अपना बूट जो है ना वो अभी तक नहीं सुखा है, क्योंकि इन दिनों तो तेज धूप निकल नहीं रहा है, तो इसलिए सुखाने में बहुत दिक्कत हो रहा है भाई। अभी आधे घंटे से बैठ के ना हेयर ड्रायर से उसको सुखा रहा था मैं, वो भी मेरे बीवी का हेयर ड्रायर, और इतना गर्म हो गया ना वो थोड़ा सा पिचक गया, और मेरा बीवी तो बहुत गुस्सा कर रहा था। ठीक है भाई, कुछ दिन बाद उसको एक नया हेयर ड्रायर मैं खरीद दूंगा, दे देंगे भाई, तेरे को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम दे देंगे। तो अभी अपना किस्मत जो चल रहा है ना, हमसे बस नुकसान ही नुकसान हो रहा है भाई। जिस चीज़ को पकड़ रहा हो ना, उसी में नुकसान हो रहा है, तो इसलिए बहुत संभाल के सोच समझ के सब कुछ करना पड़ रहा है।
और इंस्टा 360 का जो नुकसान मेरा हुआ है उसको भी भरपाई करना होगा। तो भाई लोग और वालों को बहन लोग, तो ये अपने बाइक में नया वाला जो एग्जॉस्ट मैंने लगाया था, तो देखो करीबन 1000 किलोमीटर चलने के बाद ना इसका साउंड जो है वो अभी थोड़ा सा कम हो गया है। और वो क्यों, ये देखने के लिए इसको मुझे खोलना पड़ेगा। तो फटाफट से इसको खोल लेते हैं हम। ये अभी हमने एग्जॉस्ट को निकाल दिया है, तो इसके अंदर से अभी कैटलिक कन्वर्टर जो है उसको निकालना पड़ेगा। तो ये देखो पूरा काला हो गया है, देखो भाई लोग। तो देखो ये कैटलिक कन्वर्टर जो है ये पूरा काला हो चुका है। तो ये काला होगा भी क्यों नहीं, देखो पूरा कार्बन जम गया है। तो ये बेंड पाइप जो है इसको हम पूरा खोल के ठीक से लगा देंगे। शायद ये कुछ ढीला हो गया है क्योंकि इसमें से ना हवा पास होने का थोड़ा सा साउंड आ रहा था मेरे को, तो वो भी अभी फिक्स करेंगे। तो आप लोगों को एक बार मैं बिना एग्जॉस्ट का साउंड सुनाता हूँ। खतरनाक साउंड है, खतरनाक। और एक बार आप लोगों को बिना कैटलिक कन्वर्टर का इसका साउंड सुनाते हैं। अगर हम बिना कैटलिक कन्वर्टर इसको यूज करें तो इसमें से बैक फायर भी निकलेगा, पर मुझे इतना लाउड नहीं चाहिए। कैटलिक कन्वर्टर लगाने और ना लगाने में साउंड का उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, फिर भी एक जो पट पट करके आवाज़ होता है तो वो कम हो जाता है। तो चलो इसको ठीक से सेट कर देते हैं अभी। तो इसको मैंने अच्छे से सेटिंग कर दिया है और हिलने वाला जो प्रॉब्लम था वो अभी सॉल्व हो गया है। अभी देखो इसको खींचने पर बाइक ही हिल रहा है पर ये नहीं हिल रहा है। तो हिलने की वजह से शायद ये वाला जो जॉइंट था यहाँ पे एक है और यहाँ पे एक है, शायद थोड़ा सा गैप बन रहा था, तो उसको अभी हमने अच्छे से ठीक कर दिया है। अभी साउंड भी थोड़ा सा ठीक हो गया है, आप लोगों को सुनाता हूँ। फिर से वही बेस सुनाई दे रहा है मुझे। तो भाई लोग और वालों के बहन लोग, तो अभी का सीन कुछ ऐसा है कि हम अभी जा रहे हैं पोस्ट ऑफिस। क्यों जा रहे हैं वो भी आप लोगों को बताते हैं। तो अपना ये वेरोनिका जो है इसको मैंने फाइनेंस पे लिया था, तो 4 साल का EMI था जो कि 2022 का दिसंबर में खत्म हो जाना चाहिए था। पर क्या है कि 2020 में हमने मॉरेटोरियम किया था, इसके वजह से अब लोन का जो टेन्योर है वो बढ़ गया है 8 महीने। यानी कि मैंने 3 महीने के लिए मॉरेटोरियम किया था और उसके ऊपर जितना भी चार्जेस है वो सब लग के अब करीबन 5 महीने का EMI बढ़ गया था। 2020 में तो बोला गया था कि लोगों की भलाई के लिए, लोगों की सुविधा के लिए सरकार ने मॉरेटोरियम का फैसिलिटी दिया है। 2021 जब आया तब हम लोगों को पता चला कि भाई ये कोई हम लोगों की हेल्प नहीं बल्कि और भी ज़्यादा मुश्किल में डाल दिया है लोगों को। इतना सारा चार्जेस लिया। मेरा EMI चलता है 3000 करके, तो 3 महीने यानी कि 9000 का मैंने मॉरेटोरियम किया था और उसके वजह से मुझे रिटर्न जो करना पड़ रहा है वो है एक्स्ट्रा 12,000, यानी कि 9000 रुपया का मॉरेटोरियम के लिए 12,000 रुपया मेरे को देना पड़ा। 12,600 समथिंग कुछ। तो वो 600 रुपया जो है वो 1 महीने का EMI हुआ था। तो तब ना समझ के जिन्होंने भी ये मॉरेटोरियम लिया था तो वो सारा लोग अभी पछता रहे हैं। तो जो भी हो, पिछले महीने अपना ये लोन जो है उसको हमने फोरक्लोज कर दिया है और भी 2 महीने बाकी था, तो भाई ख़त्म कर दिया और हेडेक नहीं लेने का। तो लोन तो फोरक्लोज हो गया है। तो लोन क्लोज होने के बाद हम लोगों को एक NOC मिलता है। भाई पिछले अभी 15 दिन हो चुका है, वो NOC अभी तक मेरे पास नहीं आया। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने बैंक पे फ़ोन किया था तो बताया कि अभी तक NOC नहीं मिला। तो उन्होंने ट्रैकिंग करके बोला है कि आपका तो पहुंच गया वहाँ पे 28 को और आज है 3 तारीख, यानी कि अभी तक मेरे हाथ में NOC नहीं आया। तो इसलिए उन्होंने सजेस्ट किया कि आप एक बार पोस्ट ऑफिस जाके देखो कि वहाँ पे वो अटका पड़ा हुआ कि नहीं। तो इसलिए हम आए हैं अभी पोस्ट ऑफिस। तो यहाँ से पता करते हैं कि अपना NOC जो है उसका क्या हुआ। तो चलो देखते हैं। भाई ये पोस्ट ऑफिस वाले ऐसा ही करता है,
भाई कोई काम ठीक से नहीं करता है, सरकारी है ना। दादा একটা লেটার ছিল সনদ দাস নামে, 28 তারিখে এখানে এসছে, এখনো পর্যন্ত হাতে পৌঁছায়নি। আর দেবো কে না, ফোন করেছে না ইয়ে করেছে। 28 তারিখে একটা লেটার এসছে, সেই লেটারটা এখনো পর্যন্ত আপনারা যদি পার্সেল না করতে পারেন, একটা ফোন করে বলে দেন, আমরা এসে নিয়ে যাব। তা আপনারাই তো করেন নাকি? নাম্বার ছিল না ওখান থেকে, ফোন নাম্বার টোন নাম্বার অ্যাড্রেস ফ্যাড্রেস সব কিছুই রয়েছে এখানে যেটা দেখাচ্ছে আমি সেটা আপনাকে বললাম। এবার আপনাকে পোস্টম্যানের সঙ্গে কথা বলতে হবে। এবার পোস্টম্যানকে কী করে আমি পাবো? এই সাগরদারটা আসবে কালকে 11টার সময় পাবো। বলছি যে আর্দবকে আমার বাড়ি, ঠিক আছে, ওখানে পড়াচ্ছি, মানে এসছে 28 তারিখে, সেই ফাইলটা এখনও পর্যন্ত আমার হাতে যায়নি, না ফোন করেছে না কিছু করেছে, এদিকে রিটার্ন হয়ে গেছে। ব্যাংকে আমি ফোন করলাম, ব্যাংক বলছে যে ওটা আপনার রিটার্ন হয়ে যাচ্ছে, আপনি একবার পোস্ট অফিসে গিয়ে খবর নিন। আগেও একবার এরকম হয়েছে, না ফোন করেছে না অ্যাড্রেসের ওখানে কিচ্ছু ইয়ে করেনি। 5 তারিখে ব্যাংক বলছে আমি এমাসে পাঠিয়ে দিই। এবার ওইটা যে রিটার্ন চলে গেল, এবার বলেন আবার আমি কী করবো? আসবো না, কারণ ওটা রিটার্ন যেহেতু চলে গেছে, ওটা তো আর কিছু করা যাবে না। এখন অপশান সেটা আমারও জানা না, কিন্তু কেন, মানে ফোন টোন তো করতে পারতো, আপনি না যেতে পারেন, আমাকে বলতে হলে আমি নিয়ে চলে যেতাম, আমি তো প্রচুর যেতাম। ঠিক আছে ঠিক আছে, আমি কালকে আসবো ওখানে 11টা নাগাদ। ये सरकारी कामों में ना ऐसा ही होता है भाई, कोई ठीक से काम नहीं करता है अपना। तो उन्होंने बोला कि कल आप 11 बजे तक आ जाइए, तो देखते हैं कि क्या हुआ। गलती इन लोगों का है तो इन लोगों को बोलेंगे, अगर बैंक वाले की गलती है तो बैंक वाले को बोलेंगे, तो जो भी हो भाई बोलो। तो लोन क्लोज होने के बाद ना ये एनओसी जो है ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। इस एनओसी को लेके आपको आरटीओ जाना पड़ता है, और वहाँ से ना आपको नया एक आरसी मिलता है, जहाँ पे जो फाइनेंस कंपनी होता है उसका नाम नहीं रहता है, यानी कि वो फाइनेंस कंपनी का अभी नहीं रहा, तो वो आपका हो जाता है पूरा। तो इसलिए भाई एनओसी बहुत ज़रूरी है, खास करके गाड़ी वगैरह का। चलो घर तो हम आ गए हैं, और देखते हैं कि कल क्या होता है। तो इस वीडियो को करते हैं यही पे एंड, फिर से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए स्टे ट्यून, टेक केयर एंड गुड बाय।